ମୁଁ ନିଜେ ପଚାର ଯେ ତୁମେ ଯାହା କରିବାକୁ ଯାଉଛ ତାହା ସେହି ଲୋକଟିର କୌଣସି ଉପକାରରେ ଲାଗିବ କି, ଏଥିରୁ ସେ କିଛି ଲାଭ ପାଇବ କି, ଏହା ତାକୁ ତା ନିଜ ଜୀବନ ଓ ଭାଗ୍ୟରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଆଣିବାରେ ସହାୟକ ହେବ କି, ଅନ୍ୟ କଥାରେ ଏହା କ'ଣ କ୍ଷୁଧା ଏବଂ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଅଭାବ ବୋଧ ଦୂର କରି ତା ପାଇଁ ସ୍ୱରାଜ ଆଣିଦେବାରେ ସହାୟକ ହେବ କି। ଏହି ପରଶମଣିକୁ ପାଥେୟ କରି ଆମେ ଅବିଶ୍ରାନ୍ତ ଭାବେ ଓଡ଼ିଶାବାସୀଙ୍କର ସଶକ୍ତିକରଣ ପାଇଁ ପ୍ରୟାସ ଜାରି ରଖିଛୁ। ପ୍ରବାଦ ପୁରୁଷ ବିଜୁ ବାବୁ ଯଥାର୍ଥରେ କହିଥିଲେ, ଆମେମାନେ କେବଳ ଲୋକଙ୍କର ସେବକ ଏବଂ ଓଡ଼ିଶାର ଜନସାଧାରଣ ଆମର କର୍ତ୍ତା। ଗଣତାନ୍ତ୍ରିକ ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ସେମାନେ ସର୍ବୋଚ୍ଚ, ଏହା ଆମ ଶାସନର ମୂଳମନ୍ତ୍ର। ଓଡ଼ିଶାର 4,50,00,000 ଜନସାଧାରଣ ଆମର ମାନ୍ୟବର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରି ସେମାନଙ୍କର ସେବା କରିବା ପାଇଁ ସୁଯୋଗ ପ୍ରଦାନ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ବିଗତ 20 ବର୍ଷ ଓଡ଼ିଶା ଇତିହାସରେ ଅନେକ ପରିବର୍ତ୍ତନ ନେଇ ଆସିଛି। ଓଡ଼ିଶା ଖାଦ୍ୟ ନିଅଣ୍ଟରୁ ଖାଦ୍ୟ ବଳକା ରାଜ୍ୟରେ ପରିଣତ ହୋଇ ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟ ନିରାପତ୍ତା ହାସଲରେ ସହାୟକ ହୋଇଛି। ଓଡ଼ିଶା ହେଉଛି ସେହି ରାଜ୍ୟ ଯିଏକି ଦେଶର ସର୍ବାଧିକ ଲୋକଙ୍କୁ ଦାରିଦ୍ର୍ୟରୁ ମୁକ୍ତ କରିଛି, ବିପର୍ଯ୍ୟୟ ପରିଚାଳନାରେ ବିଶ୍ୱସ୍ତରୀୟ ମାନଦଣ୍ଡ ସୃଷ୍ଟି କରିଛି, ଦେଶରେ ସର୍ବାଧିକ ନିବେଶ ଆକର୍ଷଣର କେନ୍ଦ୍ର ପାଲଟିଛି, 5 ଥର କୃଷି କର୍ମଣ ପୁରସ୍କାର ଲାଭ କରି କୃଷି ଉତ୍ପାଦକତାରେ ଜାତୀୟ ସ୍ତରରେ ନିଜର ସ୍ଥିତି ଜାହିର କରିଛି। ଜଙ୍ଗଲ ଅଧିବାସୀଙ୍କୁ ଭୂ ଅଧିକାର ଦେବାରେ ଦେଶର ଅଗ୍ରଣୀ ରାଜ୍ୟ ହୋଇପାରିଛି। ଓଡ଼ିଶା ହେଉଛି ସେହି ରାଜ୍ୟ ଯିଏକି ବିଶ୍ୱକୁ ଜାଗା ମିଶନ ମାଧ୍ୟମରେ ବସ୍ତି ବାସିନ୍ଦାକୁ ସଶକ୍ତ କରିପାରିବାର କୌଶଳ ଶିଖାଇ ୱାର୍ଲଡ ହେରିଟେଜ୍ ଆୱାର୍ଡ ସହ ଖ୍ୟାତି ଆଣିପାରିଛି। ଯେତେବେଳେ ସବୁଆଡ଼େ ଜଙ୍ଗଲ ହ୍ରାସ ପାଇବାରେ ଲାଗିଛି, ଆମେ ଏହାର ବୃଦ୍ଧି ଘଟାଇ ଜାତୀୟ ସ୍ତରରେ ପରିଚୟ ସୃଷ୍ଟି କରିପାରିଛୁ। ଏହି ସମୟରେ ରାଜ୍ୟର ବଜେଟ୍ ଆକାର 11,800 କୋଟି ଟଙ୍କାରୁ 1,50,000 କୋଟି ଟଙ୍କା ଏବଂ ପୁଞ୍ଜି ଅଟକଳ 799 କୋଟି ଟଙ୍କାରୁ 26,513 କୋଟି ଟଙ୍କାରେ ପହଞ୍ଚି ପାରିଛି। ଆହୁରି ମଧ୍ୟ ରାଜ୍ୟ ଏକ ରାଜସ୍ୱ ନିଅଣ୍ଟିଆରୁ ରାଜସ୍ୱ ବଳକା ବଜେଟ୍ ସ୍ଥିତି ହାସଲ କରିଛି। ରାଜ୍ୟ ଆର୍ଥିକ ପରିଚାଳନା ଓ ବିତ୍ତୀୟ ବିଜ୍ଞତା କ୍ଷେତ୍ରରେ ଜାତୀୟ ସ୍ତରରେ ନିଜର ପରିଚୟ ସୃଷ୍ଟି କରିପାରିଛି। ଆମ ରାଜ୍ୟ ସ୍ମାର୍ଟ ସିଟିଜ୍ ଏବଂ କ୍ରୀଡ଼ା ପାଇଁ ବିଶ୍ୱସ୍ତରୀୟ ଲକ୍ଷ୍ୟସ୍ଥଳ ସୃଷ୍ଟି କରିବାରେ ନୂତନ ମାନଦଣ୍ଡ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରିଛି। ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରଗତି ପଥରେ ବହୁ ଆଗକୁ ଅଗ୍ରସର ହୋଇଛି। ସ୍ୱଚ୍ଛତାପୂର୍ବକ ସମାଜର ବହୁ ବର୍ଗର ଲୋକଙ୍କୁ ସଶକ୍ତ କରି ବାସ୍ତବିକ ଜନକେନ୍ଦ୍ରିକ ଶାସନ ପ୍ରଦାନ ଆମର ବିଶେଷତ୍ୱ। ଆମର ପ୍ରିୟ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ଭାଷାରେ, ଜନସାଧାରଣଙ୍କୁ ପ୍ରକୃତିରେ ଭଲ ପାଉଥିଲେ ନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ ନୁହେଁ, ବରଂ ତୁମେ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଓ ରୂପାନ୍ତରୀକରଣ ପାଇଁ ସଂଘର୍ଷ କର। ତୁମର ପ୍ରତିଟି ଅଭିଳାଷ, ପ୍ରତି ପଦକ୍ଷେପ, ପ୍ରତ୍ୟେକ କର୍ମ, ପ୍ରତି ଚିହ୍ନ ଏବଂ ପ୍ରତିଟି ନିଶ୍ୱାସ ସେମାନଙ୍କର କଲ୍ୟାଣ ପାଇଁ ଉଦ୍ଦିଷ୍ଟ ହେଉ। ଆମ ପ୍ରିୟ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକଙ୍କ 5 T's, ଟିମ୍ ୱାର୍କ, ଟ୍ରାନ୍ସପରେନ୍ସି, ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ଆଣ୍ଡ ଟାଇମ୍ ଲିଡ଼ିଂ ଟୁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ମେସନ୍ ମନ୍ତ୍ର ଓ ମୋ ସରକାର ଅଭିଯାନ ଆମ ନାଗରିକଙ୍କୁ ସଶକ୍ତ ଓ ଶାସନ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ ପ୍ରକୃତ ଭାଗିଦାର କରିବା ପାଇଁ ଆମର ନିରନ୍ତର ପ୍ରତିବଦ୍ଧତାକୁ ପ୍ରତିଫଳିତ କରୁଛି, ଯାହା ଏକ ନୂତନ ଓଡ଼ିଶା, ସଶକ୍ତ ଓଡ଼ିଶାର ପରିକଳ୍ପନା। ମୁଁ ଏ ମାଟିର ପ୍ରଖ୍ୟାତ କବୟିତ୍ରୀ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ସାବତକର ଏହି ଉତ୍ସାହଜନକ ପଂକ୍ତିକୁ ଉଦ୍ଧାର କରୁଛି। ନବ ଆଲୋକେ ନବ ଫୁଲକେ ନିଖିଳ ଅବନି ହସିବ, ଫୁଟିବ ପ୍ରସୂନ ବନେ ଉପବନେ ନବଗାନେ ପିକ ରସିବ। ଆମେ ସମାଜର ବିଭିନ୍ନ ବର୍ଗର ପ୍ରତିନିଧି ତଥା ବିଶେଷଜ୍ଞମାନଙ୍କ ସହିତ ପ୍ରାକ୍ ବଜେଟ୍ ପରାମର୍ଶ କରିଛୁ। ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରସଙ୍ଗ ଉପରେ ଆମେ ଏହି ବର୍ଷ ବିଭିନ୍ନ ମାଧ୍ୟମରୁ 1500ରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ମତାମତ ପାଇଛୁ। ବଜେଟ୍ ପ୍ରସ୍ତୁତି ବେଳେ ଏହିସବୁ ମତାମତକୁ ଯତ୍ନର ସହ ବିଚାରକୁ ନିଆଯାଇଛି। ପରିବେଶ ଅନୁକୂଳ ପଦକ୍ଷେପ ସ୍ୱରୂପ ଇ ବଜେଟ୍ ପ୍ରଚଳନ କରି ଆମେ ପ୍ରାୟତଃ ବଜେଟ୍ ପୁସ୍ତିକାର ମୁଦ୍ରଣ ବନ୍ଦ କରିପାରିଛୁ। ଏହି ପଦକ୍ଷେପରେ ସହଯୋଗ କରିଥିବାରୁ ମୁଁ ମାନ୍ୟବର ବାଚସ୍ପତି, ମାନ୍ୟବର ବିରୋଧୀ ଦଳର ନେତା ଏବଂ ବିଧାନସଭାର ଅନ୍ୟ ମାନ୍ୟବର ସଦସ୍ୟଙ୍କଠାରେ କୃତଜ୍ଞତା ଜ୍ଞାପନ କରୁଛି। ଏହାଦ୍ୱାରା 75 ଲକ୍ଷ ପୃଷ୍ଠା କାଗଜ ଛପା ହେବ ନାହିଁ, ଯଦ୍ୱାରା ପ୍ରାୟ 1000 ବଡ଼ ବୃକ୍ଷକୁ ସୁରକ୍ଷା ପ୍ରଦାନ କରାଯାଇପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ବଜେଟ୍ ଦସ୍ତାବିଜ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଆମ ପାଖରେ ଉପଲବ୍ଧ ଏବଂ ମୋର ଏହି ଅଭିଭାଷଣ ପରେ ଏହା ମଧ୍ୟ ଜନସାଧାରଣଙ୍କୁ ସେହିପରି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଉପଲବ୍ଧ ହେବ। ଇ ବଜେଟ୍ ପ୍ରଚଳନ କରିବାରେ ଓଡ଼ିଶା ସମଗ୍ର ଦେଶରେ ଦ୍ୱିତୀୟ ରାଜ୍ୟ ଅଟେ। ବଜେଟ୍ ଦସ୍ତାବିଜ ଏବଂ ବଜେଟ୍ ସମ୍ପର୍କୀୟ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ସୂଚନା
समस्त अंशीदार मानंकु उपलब्ध करावा पई आमे ओडिशा बजेट पई एक मोबाइल आप आरंभ करिछु। आप स्टोर रु मोबाइल आप डाउनलोड करी हेबो अथवा बजेट पेन ड्राइव संलग्न कार्ड रे ओ पीपल्स बजेट पछ पृष्ठारे थिबा क्यूआर कोड को स्कैन करिवा द्वारा या आपे आपे उपलब्ध हेबो। बजेट विश्वसनीयता उत्तरदायी एवं स्वच्छता आम आर्थिक परिचालनार मुख्य संसार मुखी कार्यसूची। बजेट प्रस्तुति प्रक्रिया स्वच्छता संबंध में निकटने ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा प्रकाशित द्वितीय रिपोर्ट अनुसार ओडिशा सबु राज्य मध्य तृतीय स्थान अधिकार कर। बजेट विश्वसनीयत उन्नति आने आम स्ट्रेटेजिक बजेट मेकिंग प्रोसेस प्रचलन करछु। बजेट प्रस्तुति प्रक्रिया मीडियम टर्म फिस्कल फ्रेम प्रस्तुत करछु एवं प्रारंभ रु बजेट सिलिंग विषय सूचना देछु। ओडिशा आंतर्जातिक मुद्रा पांठि सहायता रे एहिपरि संस्कारमूलक पदक्षेप नेबारे भारत रे प्रथम राज्य। क्लाइमेट बजेट नामरे एक दस्तावेज प्रस्तुत करिवार प्रस्ताव अछि जहां जलवायु संबंधी सरकारी खर्चर तथ्य हासिल करिवारे सहायक हेबो। एहिपरि दस्तावेज प्रस्तुत करिवारे ओडिशा देशर प्रथम राज्य हेबो। महिला सशक्तिकरण एवं शिशुमानंकर अधिकार ओ सामग्रिक विकास आम सरकारंकर प्रमुख उन्नयनमूलक कार्यक्रम अटे। 2020-2021 ठारु आमे दुईट स्वतंत्र दस्तावेज यथा जेंडर बजेट एवं क्लाइमेट एवं चाइल्ड बजेट प्रकाश करुचु। समग्र विश्व रे शिशु मानंक पई पुष्टिकर खाद्य जोगाई देवा एक आह्वान आमे यूनिसेफ सहायता रे अलगा भावे न्यूट्रिशन बजेट स्टेटमेंट आगत करने को जाऊ। या विभाग मानंक मध्य पुष्टिकर खाद्य संबंधी समस्त संवेदनशील योजना और विश्लेषणात्मक तथ्य प्रदान सहायक हेबो। पुनश्च ओडिशा समग्र देश में ए प्रकार दस्तावेज आगत करिवारे प्रथम राज्य। विगत वर्ष मानंक परी एही बजेट दुई भाग रे विभक्त। प्रथम भाग हेउची कृषि बजेट जहाँ कृषि और आनुषंगिक कार्यक्रम और तत्सम्बन्धीय व्यय अटकल उपरे पर्यवेक्षित होवा सहित समग्र बजेट प्रस्तुतिर पृष्ठभूमि स्थूल अर्थनैतिक चित्र एवं अर्थनैतिक आभिमुख्य उपरे आलोकपात करुछि। द्वितीय भाग हेउची साधारण बजेट अर्थनैतिक स्थूल अर्थनैतिक दृश्यपट मैक्रो इकोनॉमिक आउटलुक ओडिशा अर्थनीतिर अभिवृद्धि हार जातीय अर्थनीतिर अभिवृद्धि हार तुलन में निरवच्छिन्न भाव अधिक अच्छी। विगत 7 वर्ष मध्य ओडिशार हाराहारी अभिवृद्धि हार 8% थिबा बेले जातीय अभिवृद्धि हार 6.9% अटे। विश्व एवं जातीय अर्थनीतिर मांदावस्था सत्वे 2019-20 आर्थिक वर्ष रे सर्वभारतीय अभिवृद्धि हार 5% हेबो बोली आशा करा जाउथवा बेले ओडिशा रे एही हार 6.16% हेबो। ओडिशा सरकारंकर शिल्प प्रशासन एवं भित्तिभूमि विकास पई अधिक निवेश तथा सामाजिक क्षेत्र उपरे गुरुत्व परिप्रेक्षी रे राज्य अर्थनीतिर अभिवृद्धि हार 2020-2021 आर्थिक वर्ष रे 7% रु 7.5% मध्य रे रहिबा बोली आशा करा जाउची। एही परिप्रेक्षी रे मु वर्तमान कृषि बजेट उपस्थापन करुची। माननीय वाचस्पति महोदय ओडिशार अर्थनीति मुख्यतः ग्राम भित्तिक ओ कृषि भित्तिक अटे। चलित शताब्दीर प्रारंभ रु 16 वर्ष अर्थात 2000-2001 रु 2016-2017 आर्थिक वर्ष मध्य ओडिशार कृषि भित्तिक घरोइ उत्पाद प्राय द्विगुणित होइछि। एही वार्षिक हाराहारी अभिवृद्धि हार ओडिशा रे 4.5% थिबा बेले समग्र भारतवर्ष रे एही अभिवृद्धि हार 3.1% अटे। माननीय वाचस्पति महोदय आम राज्य 2002-2003 रु 2012-2013 आर्थिक वर्ष मध्य कृषकंकर आय द्विगुणित करिवारे सक्षम होतिबा देशर अल्प किछि राज्य मानक मध्य अन्यतम। कृषकंक आय को आहुरी वृद्धि करिवा पई आम राज्य सक्रिय प्रयास जारी रखी। आम समृद्धि कृषि नीति 2020 घोषणा करुचु जहाँ कृषकंकर निरवच्छिन्न एवं अंतर्भुक्तिकरण अभिवृद्धि उपरे पर्यवेक्षित। यहाद्वारा आगामी 5 वर्ष मध्य सेमानंक आय स्थिर पोषणीय एवं अभिवृद्धि भित्तिक होइपार। कृषि और आनुषंगिक क्षेत्र में ट्रांसफर्मेटिव चेंज पई आम गवेषणा उन्नयन एवं संप्रसारण कार्यक्रम उपरे ध्यान देउछु। आम 2018-2019 आर्थिक वर्षर कृषक असिस्टेंस फॉर लाइवलीहुड एंड इनकम ऑगमेंटेशन कालिया योजना प्रणयन करिछु। एही योजना कृषक सशक्तिकरण पई आम माननीय मुख्यमंत्री प्रतिबद्धता प्रतिपादित करुछि। ओडिशा इतिहास रे या सर्वबृहत व्यक्ति केंद्रिक हिताधिकारी योजना। वर्तमान सुधा एही योजना रे
43 लक्ष कृषकों सहायता जोगाइ दी एवं 5115 कोटी टंका सेमान बैंक खाते सीधा सड़ख जमा करा जाई यही अभिनव योजना अनेक राज्य और केन्द्र सरकार मार्गदर्शन करम राज्य में खाद्य उत्पादन बहुगुणित होषणीय स्तर में पहुंची पारी आम कृषक मान कठिन परिश्रम जो राज्य 2013-2014 वर्ष ठार् पांच थर सम्मान योग्य कृषि कर्मण पुरस्कार पाई आम माननीय मुख्यमंत्री कही जड़े हेले भी कई योग्य हिताधिकारी कालिया योजना बाद पड़े ना यही योजन 3195 कोटी टंकार व्यय बराद पुनश्च परंपरागत कृषि विकास योजना मध्यम 20,800 हेक्टर जमि में जैविक कृषि को प्रोत्साहित करने 40 कोटी टंका व्यय बराद सेहीपरि चाषी मान आगुआ बिहन जोगाई देवाई 100 कोटी टंका एवं सार जोगाइ देवाई आउ 100 कोटी टंकार आवर्तन पांठि रिवल्विंग फंड व्यवस्था करवसायिक कृषि उद्योग प्रतिष्ठान में पुंजी विनियोग 100 कोटी टंका सब्सिडी प्रस्ताव अच्छी कृषि जंत्रपाति और डीजेल पंप सेट्र लोकप्रियता बढ़ावाई आउ 224 कोटी टंका व्यय बराद ओडिशा कृषि और वैषयिक विद्यालय को एक उत्कर्ष केन्द्र सेंटर अब एक्सेलेंस रे परिणत करने कृषि गवेषणा और संप्रसारण क्षेत्र में विश्वस्तरीय मानदंड सृष्टि करने आमर माननीय मुख्यमंत्री स्वप्न कृषि गवेषणा शिक्षा और भित्तिभूमि विकास 150 कोटी टंकार रेकर्ड परिमाण व्यय बराद 2019-20 वर्ष व्यय बरादर 5 गुण अधिक अटे आहरी जिला स्तर में कृषि वैषयिक परिचालन संस्था आत्मा मध्यम कृषि संप्रसारण को प्रोत्साहित करने 150 कोटी टंका एवं जातीय उद्यान कृषि मिशन रे 123 कोटी टंका व्यय बराद कृषि और आनुषंगिक कार्यक्रम खाद्य प्रक्रियाकरण पण्यागार और अन्यान्य परिचालन क्षेत्र में फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन को सहायता प्रदान निमन्ते 60 कोटी टंका व्यय बराद माननीय वाचस्पति महोदय आमर प्रिय मुख्यमंत्री जलसेचन को सर्वाधिक गुरुत्व दे आसी राज्य में स्वल्प अनिश्चित और अनियमित वर्षा कृषि उत्पादन को अनिश्चित करथाए 2020-2021 आर्थिक वर्ष रे अतिरिक्त 1,84,000 हेक्टर जमी को जलसेचन सुविधा जोगाइ देवाई आम लक्ष्य रखिचु देशर शतकड़ा 11 भाग जल संपद ओडिशा रे उपलब्ध जल संरक्षण जल व्यवहार दक्षता जलसेचन नल द्वारा पानीय जल जोगाण शिल्प क्षेत्र में जलर व्यवहार को सामग्रिक भाव दृष्टि रखी समस्त मुख्य नदी मानक 5 वर्ष मध्य मोट 12,000 कोटी टंका निवेश करी इन स्ट्रीम स्टोरेज स्ट्रक्चर्स निर्माण करा प्रस्ताव रही जल संरक्षण और व्यवहार क्षेत्र में एक ट्रांसफॉर्मेटिव इनिशिएटिव आम 2020-2021 आर्थिक वर्ष पाई ए बाबद 1092 कोटी टंका व्यय बराद प्रस्ताव रखिचु आम सरकार समस्त निर्माणाधीन बृहत मध्यम और क्षुद्र जलसेचन प्रकल्प गुड़ी को संपूर्ण करने निमन्ते लक्ष्य रखिंट एवं अल्प समय मध्य संपूर्ण हो पार्थ्वा जलसेचन प्रकल्प को अग्राधिकार भूमि अधिग्रहण बासच्युत थैथान और पुनर्वसति आदि प्रतिबंधक सत्वे विगत 5 वर्ष रे 6 गोटी बृहद और मध्यम जलसेचन प्रकल्प यथा उपर इंद्रावती केनाल संप्रसारण टीटलागढ़ रेत रुकुरा बाघलटी और तेलेंगिरी जल भंडार एवं 73 गोटी एमआईपी रो कार्य संपूर्ण कराई पीएम के एशिया मध्यम असंपूर्ण थिबा प्रकल्प गुड़ी को त्वरित जलसेचन सुविधा योजना एक्सेलरेटेड इरिगेशन बेनिफिट प्रोग्राम रे संपूर्ण करने निमन्ते 1811 कोटी टंका व्यय बराद